اعتدال ہماری قوم میں خاص طور پر یہ پاکستان اور انڈیا میں بھی اتنا نہیں ہے پاکستان میں بہت زیادہ ہے تعریف میں مبالغہ بھی اور مخالفت میں بھی اعتدال بولتے کیوں نہیں نہیں کسی کی مخالف مولانا طارق جمیل صاحب کا حشر کیا کیا ہے آپ دیکھو یار کیا کیا حشر کیا خود کرونا میں مبتلا ہو گئے جب انہوں نے پچھلے سال یہ ریکارڈ کروایا کہ کرونا بیماری یہ دعا کروائی کتنے لوگوں نے ان کا مذاق اڑایا کہ یہ معاذ اللہ گورنمنٹ کے پٹھو ہیں حکومت کے کہنے پر کرونا کرونا کر رہے ہیں آج ان کی حالت دیکھیں بیچاروں کی کتنا اس بیماری میں خود مبتلا ہوئے تو ان تمام لوگوں کو معافی مانگنی چاہیے نا کہ حضرت واقعی یہ تو ایک حقیقت ہے ہم تو مذاق سمجھ رہے تھے یہ تو آپ خود ہو گئے میں خود مبتلا ہوا ہوں اس میں کتنے لوگ لیکن کس قدر اس وقت میں دیکھتا تھا کمنٹس پڑھتا مجھے تو رونا آتا تھا ایک دفعہ میں باقاعدہ رویا ہوں آنسوؤں سے کہ یار ایک کی اتنی خدمات ہیں ایک عالم کی پوری جوانی قال اللہ قال رسول بیان کرنے میں لگ گئی ہزاروں لوگوں کو توبہ کی توفیق ملی آپ کرونا کی بیس پہ ان کو برا بھلا کہہ رہے ہو کہ حکومت کے پٹھو اور حکومت کے لالچی اور جو ہے نا بادشاہوں کے درباروں میں جانے والے درباری ملا یہ سب چیزیں لوگ لکھ رہے ہوتے ہیں تو آپ کو کیا خدا سے کا خوف نہیں آپ کو ڈر نہیں لگتا کہ اللہ کو بھی ان باتوں کا جواب دینا ہے اگر کوئی کسی وزیر اعظم کے یا کسی بادشاہ کے دربار پہ جا رہا ہے اچھی سوچ بھی تو رکھ سکتے ہو نا سمجھانے کے لیے جا رہا ہوگا قریب کرنے کے لیے جا رہا ہوگا اسلام میں کب ہے کہ بادشاہ کے دربار میں نہیں جا سکتے آپ کو قرآن و حدیث سے کوئی دلیل بھی دکھاؤ لوگ مجھے بھیجتے ہیں کہ وہ فلاں بزرگ نے بادشاہ کے ساتھ یہ بدسلوکی کی تھی بادشاہ نے بلایا تو بھی نہیں گئے بھائی بزرگوں کے واقعات وہ حجت نہیں ہوتے اگر آپ کے پاس 10 بزرگوں کے ایسے واقعات ہیں کہ بادشاہ نے بلایا نہیں گئے تو ہمارے پاس 100 بزرگوں کے ایسے واقعات ہیں کہ نہیں بلایا پھر بھی گئے سمجھانے کے لیے تو بزرگوں کے تو دونوں طرح کے واقعات ملتے ہیں جس بزرگ نے جس لحاظ سے جس بات کو بہتر سمجھا انہوں نے اس پر عمل کیا ان پر کوئی الزام نہیں ہے بعض بزرگوں نے سوچا کہ ہم جائیں گے ان کی عزت بڑھے گی اس عزت سے یہ اپنے سیاسی مفاد حاصل کریں گے وہ نہیں گئے ہمارے شیخ حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ وہ حکمرانوں سے بہت استغنا برتتے تھے بالکل برتتے تھے لیکن حضرت نے کسی حاکم کی کبھی بے اکرامی نہیں کی ہے کبھی بھی نہیں کی حضرت نہیں جاتے تھے حکومت کے پاس یہ بھی ٹھیک ہے امام ابو حنیفہ نہیں جاتے تھے امام ابو یوسف جاتے تھے انہوں نے کام لیے حکومت سے تو ہمارے پاس دونوں طرح کے علماء ملتے ہیں بہت سے ایسے ہیں جنہوں نے استغنا کیا نہیں جانا بہت سے ایسے جو گئے اور انہوں نے محبت سے حکمرانوں کو قریب کر کے ان سے خیر کے بہت سارے کام لیے انہوں نے کہا ان کی مخالفت سے کچھ بھی فائدہ نہیں ہوگا اور آپ تاریخ اٹھا کے دیکھو جو علماء محبت سے حکمرانوں کے پاس جا کے ان کو سمجھایا ہے نا ان سے دنیا میں بڑے بڑے انقلاب آئے ہیں اور اللہ نے بڑا کام لیا ہے جنہوں نے استغنا برتا ہم ان کی بھی اچھی تاویل کرتے ہیں ان کی نیت اچھی تھی لیکن ان سے بڑا کام نہیں ہوا کوئی بس یہ تو امپریشن گیا کہ علماء میں استغنا ہوتا ہے لیکن کوئی بڑا کام نہیں اللہ نے ان سے لیا بار بار میں مثال دیتا ہوں اپنے بیان میں کہ اکبر بادشاہ جو بالکل ملحد ہو چکا تھا مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ اکبر بادشاہ کے دربار میں خود گئے ہیں بادشاہوں کو قریب کیا شہزادوں کو قریب کیا شہزادے کو یہاں تک بولا اس وقت بہت سے علماء نے ان کی بھی مخالفت کی مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کی کہ یار یہ بادشاہوں کے پاس جا رہے ہیں شہزادوں کے پاس جا رہے ہیں وہ یہ کہتے تھے دیکھو ہم بغاوت نہیں کر سکتے ان سے حکومت نہیں چھین سکتے ہمارے پاس طاقت نہیں ہے حکمران یہی ہے اگر ان کی مخالفت کرو گے اپنا بگاڑنے کے علاوہ کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا کل یہ پکڑ کے جیل میں ڈال دیں گے جو تھوڑی بہت خیر کا کام ہو رہا ہے اس سے بھی ہم جائیں گے تو کیوں نہ ہم مسلمانوں کے مفاد میں ان کے پاس جائیں بغیر کسی لالچ کے ہم ان سے ہدیے نہیں لیں گے ہم ان سے ایک روپیہ بھی نہیں لیں گے تو کیوں نہ ہم پورے ہندوستان کو اکبر بادشاہ تو وہ بادشاہ تھا جس نے ایک نیا دین بنا دیا تھا سور کے گوشت کا حلال ہونے کا اس نے فتویٰ دیا تھا اور مورتیاں ہندو عیسائی اور اسلام سب کو مرج کر کے ایسا کچومڑ نکال دیا تھا کہ بہت ہی بیڑا غرق کر دیا تھا اس نے ہندوستان میں دین کا اور تھا بڑا مضبوط 50 سال حکومت کی 40 یا 50 سال تو بہت سے علماء نے اس پہ فتوے دینا شروع کیے کہ یہ کافر ہو گیا یہ مرتد ہو گیا یہ اس کا نکاح ٹوٹ گیا بہت سے علماء نے وہ بھی ٹھیک ہے حق پرست علماء تھے لیکن جلال الدین اکبر رحمت اللہ نے وہ
मुजद्दिद अफसानी रहमतुल्लाह ने फरमाया कि ये फतवे देने से काम नहीं चलेगा। कल मौलाना तारिक मिल साहब का मैंने क्लिप देखा, जुनेद जमशेद को कैसे दीन पे लाए वो बड़ा जबरदस्त। मैंने बहुत लोगों को कि 6 साल लगे हैं जुनेद जमशेद को, 2 दफा दाढ़ी कटा चुका था वो, तो बहुत से लोग कह रहे थे ये मुनाफिक है 2 नंबर है। उन्होंने कहा भाई हम फतवा देने के लिए नहीं है, मुनाफिक कौन है 2 नंबर कौन है, हम दाई है, हमारा काम है लेकर आना। 2 दफा तोबा तोड़ दी है, तबलीग में 4 महीने लगा के जुनेद जमशेद ने इतनी बड़ी दाढ़ी रखी, इतना मौलाना ने उसको मोहब्बत दी, रातें उसके साथ गुजारी, जैसे ही घर गया दोबारा क्लीन शेफ, ठीक है ना, दोबारा क्या। अब बहुत से लोगों ने कहा बंदा ही मुनाफिक है, इसको तो छोड़ दो, दाढ़ी रख के कटाता है। मौलाना ने नहीं छोड़ा, मौलाना वो जुनेद जमशेद को वजीर आजम था या कोई कौम का वडेरा था, मौलाना तारिक जमील साहब ने नहीं छोड़ा। तो फरमाया नहीं भाई, ठेकेदार हम थोड़ी हैं, वो तो अल्लाह अल्लाह ने जो बदला लेना होगा वो अल्लाह लेगा, हमारा काम है उदउ इला रब्बी का, उदउ इला सबीली रब्बी का बिल हिकमती वल मौइदतिल हसना, अपने रब की तरफ हिकमत और मसला हिकमत के साथ लोगों को बुलाओ। तो हम तो दाई हैं भाई, बुलाने वाले लोग हैं, भगाने वाले थोड़ी हैं। पहले अपनी पोजीशन से देख, पोजीशन तो इंसान देखे कि मैं हूं क्या। अगर आप पुलिस में हैं, ठीक है ना, आप इलाके के SHO हैं, आपकी जिम्मेदारियां कुछ और हैं। SHO चोर को 4 महीने के लिए नहीं भेजेगा। एक साहब ने मुझे कहा तबलीग वालों के पास एक चोर गया, बजाय पुलिस के हवाले करने के 4 महीने के लिए भेज दिया उसको उन्होंने। मैंने कहा इसलिए 4 महीने के लिए भेजा कि ताकि ये चोरी छोड़ दे, क्योंकि वो रायवन गया है, वो थाने नहीं गया। आई बात, वो कहां गया है? SHO के पास अगर वो आता तो SHO जो बैठा हुआ है ना इलाके में, वो इसका पाबंद है कि चोर को पकड़ के जेल में डालना है आपने, तबलीग में नहीं भेजना। तो अगर SHO ये काम करता तो मैं इतराज करता कि वो अपनी तनख्वाह को हलाल नहीं कर रहा, वो हराम कर रहा है। उसकी जिम्मेदारी है चोर को पकड़ के कहां भेजे, जेल में डाले, केस चले उसके ऊपर। तबलीग वाले दाई हैं, वो थानेदार नहीं है। उनका ये काम है कि भाई कितना नहीं है उनका ये काम है कि भाई कितना बड़ा मुजरिम हो, 100 इंसानों का कातिल हो, आपका काम उसकी इसलाह की कोशिश है, ये केस चलाना ही आपका काम नहीं है। सही है बुखारी सही है मुस्लिम की हदीस है कि बनी इसराइल में एक शख्स ने 99 इंसानों को कत्ल किया और वो गया, सही बुखारी मुस्लिम की हदीस है कि वो गया, उसने लोगों से पूछा कि मैंने बहुत सारे, मुझे किसी आलिम का पता बताओ, मैं उससे मसला पूछना चाहता हूं। लोगों ये नहीं कहा मैंने 99 को कत्ल किया, लोग पढ़ के अंदर कर देते उसको। उसने कहा भाई मुझे कोई आलिम का पता बताओ। हदीस में आता है फदुल्ला अला राहिबिन, लोगों ने आलिम के बजाय राहिब, जो सूफी टाइप के होते हैं ना इबादत गुजार, क्योंकि लोगों को अकीदत उनसे ज्यादा होती है, उलमा से कम होती है। लोग कहते हैं उलमा तो टमाटर भी खरीद रहे हैं, शादियां भी कर रहे हैं, बच्चे भी पैदा हो रहे हैं, और उधर भी जा रहे हैं, कभी बाइक पे जा रहे हैं कभी, और ये जो सूफी टाइप के होते हैं ये हर वक्त मुराकबा सेंटर, जो सही सूफी है उनकी बात नहीं कर रहा मैं, सही सूफियों की बात नहीं कर रहा। तो जो आमतौर पर जिनसे लोग मुतासर होते हैं ना, आम ही लोग, वो तो इसी टाइप के सूफी, बस चादर लेके बैठे हुए और हिला ही नहीं आ रहा इनसे, पुलिस आके हजरत को उठाती है वरना उठ ही नहीं सकते ये। तो जो बिदती टाइप के सूफी होते हैं, मुराकबे सेंटर, नीली रोशनी पीली रोशनी, इन चक्करों में घुमाया हुआ लोगों को कि नीली रोशनी का मुराकबा हो रहा है तो गुलाबी रोशनी का मुराकबा हो रहा है, पता नहीं क्या क्या हो रहा है। तो वो चला गया राहिब के पास और राहिब से कहने लगा कि मैंने 99 इंसानों को कत्ल किया है, क्या मेरी तौबा कबूल होगी? राहिब ने कहा 99 की भी कभी तौबा कबूल होती है? 1, 2, 3, 4, 5, 6 होते तो कोई बात नहीं, 99 को ये भाई नहीं होगी। उसने कहा नहीं होगी तो सेंचुरी पूरी करूं मैं। उसने कहा चलो इसको भी मारो, 100 पूरे कर दिए। लेकिन उसके दिल में एक जज्बा था कि भाई मेरे लिए जन्नत में जाने का कोई ऑप्शन है तो मैं भी इस तरफ आऊं, मैं भी दीन की तरफ आऊं। अब हो तो होना था जो हो गया ना, जुनेद जमशेद ने 2 दफा दाढ़ी काटे, 20 दफा काटे, वो तो उसका काम है ना, फिर भी अल्लाह ने मौत से पहले तोबा का रास्ता खोला हुआ। जब अल्लाह ने खोला हुआ है तो कोई भी उसको बंद नहीं कर सकता, कोई भी नहीं बंद कर सकता, ना कोई मुफ्ती बंद कर सकता है, ना कोई आलिम बंद कर सकता है। तो जब अल्लाह ने रास्ता, तो वो फिर उसने लोगों से पूछा कि किसी आलिम का पता बताओ। तो लोगों ने, हदीस में आता है फदुल्ला अला रजुलिन आलिमिन, लोगों ने आलिम का पता बता, इससे उलमा की फजीलत पता चलती है, आलिम ने कैसा बेहतरीन गाइड किया।
तो हदीस में आता है फअताहू फकाल इन्नहु कतला मिअत नफ्सिन फहल लहू मिन तौबा, मैंने 100 इंसानों को कत्ल किया है, क्या मेरी तौबा कबूल होगी। अब जो लोग ये कहते हैं ना, तबलीग वाले चोर को भी और कातिल को भी तबलीग में भेज देते हैं, पुलिस के हवाले नहीं करते, उनका इस हदीस में जवाब है। उन आलिम को चाहिए था फौरन थाने फोन करता, 100 बंदों का कातिल मोस्ट वांटेड जिनकी इतनी एफआईआरें कटी हुई हैं, मेरे पास है, आ जाओ, क्या ख्याल है, करना चाहिए था ना। ना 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 ना, उनको ये अलाओ नहीं था। एक आदमी खुद चल के आया है, तोबा के इरादे से अपनी इसलाह करना चाहता है, अभी पुलिस को नहीं फोन करेंगे आप, अभी उसको तोबा का तरीका बताएंगे, भाई ये ऑप्शन है, बाकी पुलिस जानो, तुम जानो, जिन बंदों को तुमने मारा है उनके लवाहिकीन जाने, वो तुम्हारा एडिक है। हाँ, वो तुम्हारे जिसको मारा है उसका कोई चाचा मामू मिल जाए तो वो पकड़ ले, तो वो तुम्हारा एडिक है, फिर मैं छुड़वाने नहीं आऊंगा। तो उन आलिम ने क्या फरमाया, नाम मैं यहूल बैनहु व बैन तौबा, क्यों नहीं तौबा कबूल होगी भाई, किसने कह दिया, कैसा अप्रिशिएट किया जा रहा है उसको। यह है दाई, यानी वो आलिम मसला भी बता रहे हैं और दीन की दावत भी दे रहे हैं, सिर्फ फतवा नहीं दे रहे कि तूने चूंकि 100 आदमियों को कत्ल किया है, या तो ये फतवा देते तू तो जाएगा ही जहन्नम में, और एक दो के बाद आ जाता ना, अब 100 के बाद आ रहा है, ये भी फतवा नहीं दिया कि हां तेरी तौबा कबूल होगी, बस इस फतवे पर इक्तिफा नहीं किया, फतवे के साथ साथ उसको गाइड किया है, दीन की दावत दी है, उसको तरीका बताया है कि भाई तू ऐसा कर, तू 100 इंसानों को कत्ल तो कर चुका है, लेकिन जिस तू अगर तौबा कर लेगा ना, तो तौबा तुझसे दोबारा टूटेगी, फिर कोई पैसे की लालच देगा, बंदा मार देगा, तो इसलिए ऐसा करो, इन तलिक इला अर्दिन कदा व कदा, फला इलाके में जाओ, फइन नबिहा उनासन याबुदून अल्लाह, वहां कुछ नेक लोग रहते हैं जो अल्लाह की इबादत करते हैं, फाबुदिल्लाह माहुम, तुम भी वहां रहकर अल्लाह वालों के साथ रहो, वला तरजी इला अर्दी का फइन्नहा अर्दुसु, इस जमीन की तरफ वापस लौट के मत आना, ये बुरे लोगों की जमीन है, यहां रहकर तुम दोबारा बिगड़ जाओगे। कितना अच्छा गाइड कर रहे हैं ना उसको। तो जुनेद जमशेद को भी इसी तरह से उन्होंने गाइड किया, भाई 2 दफा दाढ़ी कटाई हो, 10 दफा कटाई हो, हमने उसको अच्छा माहौल देना है। वो फरमाते हैं मैंने उसको मस्जिद में सुलाया, वो अपने साथ दोबारा निकाला, 4 महीने के बाद दाढ़ी कटा के वो वापस गुलूकार बन गया, तो फिर वो तो आ नहीं रहा था, फरमाए मैंने अपने खर्च में उनकी टिकट करा दी। जुनेद जमशेद ना शर्मिंदगी की वजह से मौलाना से मिलना नहीं चाह रहा था कि मैं दूसरी दफा दाढ़ी कटाई है, क्या बोलेंगे, इतनी बड़ी दाढ़ी रख के काट दी। तो मौलाना कहते हैं कि मैंने उसका टिकट खुद कराया, तू नहीं मिलना चाह रहा, मैं तो मिलूंगा भाई, तो मेरी जो जिम्मेदारी है वो मैं पूरी, बोलते क्यों नहीं, क्या हो गया, तो मैं करूंगा। वो शर्म, वो उसको शर्म आ रही थी, कहा नहीं भाई टिकट करा दिया, आ जाओ, तो आ गया। फिर उस पर दोबारा से तबलीग वाले मसाले लेके बैठे हुए होते हैं दोबारा से वो इंसान बनाने वाला, जौनपुर का किस्सा तो बहुत दफा सुना है ना, जौनपुर का किस्सा नहीं सुना कभी आपने, वो बहुत दफा सुन चुके हैं, छोड़ो, वो फिर लोग बोर हो जाते हैं। वो एक देहाती है ना, क्या करें, फिर बात आ गई है, एक देहाती गया, किसी कारी साहब को देखा, कारी साहब किसी बच्चे को कह रहे हैं कमबख्त तू गधा था, मैंने तुझे इंसान बनाया, यानी इंसान बनाए, तरबियत की। वो देहाती बड़ा हैरान हुआ, अबे यहाँ गधों को भी इंसान बना देते हैं वो बेचारा, उसको नहीं पता थे शहरी जमान के मुहावरे, तो वो अपना गधा लेकर आया, कारी साहब इसको भी इंसान बना दो, कारी साहब इसको भी। अब कारी साहब को मजाक सूझा, उन्होंने कहा ये तो बहुत ही बेवकूफ़ है, कारी साहब ने कहा ठीक है छोड़ जाओ, मसाला लगाना पड़ेगा, इंसान बन जाएगा। अब वो 3-4 दिन के बाद आया, कारी साहब मेरा गधा इंसान बन गया। उसने कहा वो मसाला ज्यादा लग गया था, वो नॉर्मल इंसान नहीं, आला दर्जे का इंसान बन गया, और वो जौनपुर का काजी बन गया, जज बन गया है, छोटा नहीं होता ना जज, तो बहुत बड़ा होता होता है। अब वो जो जौनपुर का जज है ना, वो तेरा क्या है, वो तेरा बेटा है, जो सॉरी तेरा गधा है, जो जो है ना मैंने जौनपुर का जज बना दिया उसको। अब ये गया जौनपुर, काजी साहब बैठे हुए फैसले करने हैं, ये काजी साहब से कहता है यूं यूं करके बुला रहे हैं, काजी को गुस्सा आया, क्या मसला है भाई, फिर घास लाया ना, हुशुश हुशुश, ठीक है। तो काजी साहब को गुस्सा है, क्या कर रहा है, कह रहे ज्यादा गुस्सा नहीं कर, तो है तो तू गधा, तो तुझे मसाला ज्यादा लग गया है। तो तबलीग वाले भी पब्लिक को पकड़ के क्या करते हैं, मसाला लगाना शुरू करते हैं, 6 नंबर हो गए, फिर सुबह शाम नेक लोगों के साथ उठना बैठना। तो जुनेद जमशेद को भी हजरत मौलाना ने मसाला लगा लगा के बहुत ज्यादा मसाला, तीसरी दफा जो मसाला लगा ना, ठीक है ना, उसमें पपीता भी लगाया उन्होंने, ठीक। तो वो फिर तौबा कर ली उसे सच्ची,
और मौत किस पर हुई है? तोबा पर। कितनी बड़ी फजीलत है यार। हदीस में आता है अमल का मदार खात्मे पर है। अगर वो उसी दाढ़ी कटाई हुई हालत में जहाज क्रैश हो जाता तो बुरे अमल पर मौत होती, वो जो दो दफा दाढ़ी रखी वो कबूल ना होती। लेकिन जब मौत हुई है तो दाढ़ी बढ़ चुकी थी, तो वो दो दफा जो रख के कटाई है वो माफ हो गया, क्योंकि हदीस में आता है अमल खात्मे पर है कि एंड कैसा हुआ है आपका। कितना बड़ा मौलाना का एहसान हुआ ना, ऐसे पता नहीं कितने लोगों की हिदायत का जरिया बने। तो भाई अगर कुछ चीजों में वो आपकी पॉलिसियों से हटके चल रहे हैं, आपको इमरान खान अच्छा नहीं लगता, बहुत से लोगों को नहीं लगता, तो अगर वो चले गए दीन की तबलीग के लिए और उसको जो है ना कुछ तारीफी कलिमात कह दिए जो उनकी राय में सही होंगे, दूसरों की राय में सही नहीं होंगे, तो हर आदमी दूसरे के बारे में अपनी राय कायम करता है ना, तो आप कह दो भाई ज्यादा से ज्यादा ये कह दो मौलाना ने ये अच्छा नहीं किया, इमरान खान को तो हम पसंद नहीं करते, खामखा में जाके उसकी तारीफें कर दी, बस इतना काफी है, इतना एतराज बोलो भाई काफी है कि यार ये मौलाना का मुझे अदा अच्छी नहीं लगी। बाकी इस हैसियत से कि वजीर आजम से मिलना, इस पे तो आप एतराज कर ही नहीं सकते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बादशाहों के पास सहाबा को भेजा है, नजाशी के पास पनाह के लिए सहाबा को भेजा है, ये नहीं कहा कि हम जाओ ईसाई बादशाह है हम किसी की मदद नहीं लेते। अब्दुल्ला बिन मसूद जैसे सहाबी नजाशी के पास गए पनाह लेने के लिए और फिर उसको मोहब्बत से तबलीग भी की है। हजरत जाफर तैयार ने कुरान की आयतें पढ़ी, मुसलमान हो गया वो। अगर वो ये कहते नजाशी कौन है, वो तो ईसाई बादशाह, हम थोड़ी जाएंगे किसी के पास। हिरकल के पास खत भेजा, सफीर गए हैं। तो हमें सीरत में दोनों पहलू मिलते हैं, इस्तिग़ना भी मिलता है और सरदारों को करीब करने के। नबी ने सरदारों के पास भी गए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा भी गए हैं। तो मैं मुजद्दिद अल-फ़सानी रहमतुल्लाह अलैह का बता रहा था कि उन्होंने बहुत से उलमा ने फतवे दिए कि ये जनाब अकबर बादशाह ऐसा है, ये काफिर हो गया, निकाह टूट गया वगैरह वगैरह। उन्होंने कहा भाई सारा हुकूमत इसी के हाथ में है, तो अगर हम इससे मोहब्बत देंगे, इसके करीब जाएंगे तो बहुत कुछ करवा सकते हैं, और इस तरह का अगर हमारा रवैया रहा तो इससे हिंदुस्तान में शर के अलावा कुछ भी नहीं फैलेगा, मजीद ये उलमा से दूर हो जाएगा सबको। सब वो जलालुद्दीन तो यहां तक आ जाता कि वो सबको लटका देता। मुजद्दिद अल-फ़सानी रहमतुल्लाह ने लोगों की तानों की परवाह नहीं की और बादशाहों के करीब गए, शहजादों के करीब गए। यहां तक एक शहजादे से कहा कि मैं जमानत देता हूं, मैं उस वक्त तक जन्नत में नहीं जाऊंगा जब तक तुझे न लेके जाऊं अपने साथ। कितने बड़े अल्फाज है देखो, मैं तुझसे वादा करता हूं कि मैं, मुझे अगर अल्लाह जन्नत में लेकर गया तो जब तक तू जन्नत में नहीं जाएगा मैदान हशर में, मैं अल्लाह से कहूंगा अल्लाह मैं नहीं जाऊंगा जन्नत जब तक ये नहीं जाए, इसको नहीं मेरे साथ भेजोगे। कितनी बड़ी, यानी शहजादे को आप मुजद्दिद अल-फ़सानी पर भी फतवा लगाओगे, हुकूमत की चापलूसी कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। लेकिन मुजद्दिद अल-फ़सानी ने ऐसा काम किया कि जलालुद्दीन अकबर कलमा पढ़ के दुनिया से गया है, उसकी सारी तारीख आपको खराब मिलेगी। एंड बहुत अच्छा था उसका, उसकी औलादों में आलमगीर बादशाह पैदा हुए हैं जिन्होंने हिंदुस्तान को अमन से भर दिया और कितनी जबरदस्त हुकूमत की और कैसे नेक टोपियां बुन के अपना गुजारा करते थे आलमगीर। टोपियां बैतुल माल से तनख्वाह नहीं लेते थे, टोपियां बना बादशाह हिंदुस्तान का, जिसमें बर्मा भी आता था, जिसमें बांग्लादेश भी, पागे इतनी बड़ी सल्तनत जिसको अंग्रेज सोने की चिड़िया कहता है, और उसका बादशाह क्या कर रहा है, टोपियां बुन के। तो ये जलाल, ये मुजद्दिद अल-फ़सानी की मेहनत थी। तो मेरे भाई जो उलमा हुक्मरानों के पास जा रहे हैं उनको समझाने, अपने दुनियावी मफाद के लिए नहीं, उन उलमा की कदर करो कि जो फर्ज किफाया है वो ये अदा कर रहे हैं और कौम की मलामत भी ले रहे हैं। तो इन चीजों से कुछ भी हासिल नहीं होता। तो बदगुमानी, आपको हजरत की मौलाना तारिक मिल साहब की किसी पॉलिसी से इख्तलाफ है, हो सकता है, मैं ये थोड़ी कह रहा हूं कि वो उनसे कोई गलती हो ही नहीं सकती, 100% हो सकती है, इंसान है, बशर है, इल्मी लिहाज से भी गलती हो सकती है, अमली लिहाज से भी गलती हो सकती है, लेकिन किसी की खूबियां भी देखो और उसकी खामियां भी। ऐसा ना हो कि खामी के वक्त उसकी तमाम खूबियों को नजरअंदाज कर दें, ये नहीं हो सकता भाई। उसकी वो खूबियों को देखकर उसकी खामियों को आपने बयान करना है। अव्वल तो जरूरत क्या है, आपसे कौन पूछ रहा है कि सही किया कि गलत किया, जरूरी है कि तबसरा करो? कोई आपसे पूछ रहा है कि अच्छा किया कि बुरा किया? मुझसे लोग कहते हैं अच्छा कि, मैं कहता हूं मुझसे तो पूछ के नहीं गया भाई, अब उन्हीं से पूछो अच्छा किया कि बुरा किया। तो अगर गलत भी किया है तो ज्यादा से ज्यादा इतना कि यार मौलाना की इस पॉलिसी से हमें क्या है इख्तलाफ, ये नहीं करना चाहिए था, बस खत्म। लेकिन वही बात है,
जब तक तारीफों में मुबालगा करके आसमान तक ना पहुंचा दें अपने लीडरों को, और दूसरे जो आपकी सियासत के में आपके खिलाफ है उसको तहत खरा ना पहुंचा दें ना जमीन के पस्तियों में, उस वक्त तक खाना हजम नहीं होता, सुकून नहीं मिलता। यूट्यूब और फेसबुक पे, और फेसबुक पे ये यूट्यूब से भी ज्यादा है। मैंने देखा है फेसबुक के जो देखने वाले लोग हैं ना, यूट्यूब पे फिर भी कुछ संजीदा लोग आते हैं, फेसबुक के कमेंट्स बहुत ही डेंजरस होते हैं, गाली से शुरू होते हैं, वो जो रिश्तेदारों को गालियां, बल्ब के रिश्तेदारों को, ठीक है ना, तो वो रिश्तेदारों को भी गालियां, ऐसा आपकी चूंकि पॉलिसी से इख्तलाफ कर रहे हैं। और अच्छा, और ये जो अंधी अकीदत में मुखालफत कर रहे होते हैं ना बहुत ज्यादा, ये अपने लीडरों की इनसे बड़ी बड़ी गलतियों को पी रहे होते हैं, इनमें ये बड़ा फॉल्ट होता है। आप किसी भी ऐसे शख्स को देखो जो किसी आलिम को या किसी भी सियासी लीडर को जो आपकी जमात का ना हो, बहुत ज्यादा उसकी बुरा भला कह रहा है ना, वो यहां तो हकपरस्त बनने की कोशिश करेगा, लेकिन अपने लीडर के बारे में वो उसकी बड़ी बड़ी खामियों को ऐसी दूर दूर की तावीलात करके, फासिद तावीलात करके उसको सही करार देने की, कि ये कौम के वसीतर मफाद में हजरत ने ऐसा किया। करप्शन भी साबित हो जाएगी ना, तो कौम के वसीतर मफाद में हजरत ने ऐसा किया है कि इतना पैसा कमाए बगैर जमात को बरकरार रखना चूंकि जरूरी नहीं था, मुमकिन नहीं था, तो हजरत ने करप्शन करके अपनी जमात को बचा के मुल्क को बचा लिया गोया। यानी हर उल्टी चीज पे भी आप लेबल क्या लगाएंगे अगर आपको अकीदत है, तो यही अंधी अकीदत है जिसकी मैं बातें कर रहा हूं यहां पर। इतदाल अच्छी चीज है, शुरू से ही तमीज से चलो भाई, बहुत अच्छे हैं, इतने नहीं जितना आप कह रहे हैं, थोड़ा सा कम कर लो। मैं वो जुम्मे के बयान में भी एक बात कही थी कि आपकी जो सियासी लीडर है ना उसके बारे में आप ये अकीदा रखो कि बहुत अच्छे हैं। क्या अकीदा रखो? बहुत अच्छे, ये इसलिए कि तभी तो उनकी जमात में हो, वरना अच्छे नहीं है तो जमात में क्या कर रहे हो फिर। तो आप ये अकीदा रखो बहुत अच्छे हैं, इतने नहीं जितने हमारे कारकुन समझ रहे हैं, इससे थोड़ा सा कम। आई बस ये बोल दिया करो जबान से, हम जिस सियासी जमात को फॉलो कर रहे हैं हमारे लीडर बहुत अच्छे हैं, इतने भी नहीं जितना हम समझ रहे हैं। और आपके मुखालिफ पार्टी का जो लीडर है उसको बोलो ये सही आदमी नहीं है, अगर होता तो हम उसमें होते ना फिर, लेकिन इतना बुरा नहीं है जितना हम बोलो समझ रहे हैं। इतना भी कर लोगे तो शायद क़यामत के दिन बख्शिश हो जाएगी।